यार ये मोहाली वाले लोग, मुझे एक चीज़ बताओ, इतनी सी बारिश को लेके आप इतना ज़्यादा घबरा जाते हो। हमारे हिमाचल में इतनी बारिश होती है फिर भी आप कोई भी कैब, मतलब उनका नंबर अगर आप कॉल करो वो एकदम से आ जाते हैं। यहाँ पे मुझे आज ऑफिस जाना था, काम पे जाना था, मैंने एक कैब बुक की मैंने कैब बुक की और लिटरली मैं हाफ आवर से कैब बुक करने की ट्राई कर रही थी, बट कोई भी मेरी कैब या राइड एक्सेप्ट नहीं कर रहा था। लाइक व्हाट्स द प्रॉब्लम? इतनी सी बारिश में आप लोग नहीं आते हो यार।